दोस्तों अगर आपकी भी वॉशिंग मशीन में कपड़े धुलते हो और सफेद कपड़े काले हो जाते हैं, धुल साफ होने की बजाय धब्बे लग जाते हैं कपड़े धुलने में, व्हाइट कपड़े धुलने से डरते हो वॉशिंग मशीन में, तो देखो कहाँ से दिक्कत होती है। ये देखिए यहाँ पर वॉशिंग मशीन में फिल्टर लगा होता है। ये देखिए ये है फिल्टर वॉशिंग मशीन का। जब ये गंदा हो जाता है, देखो इसमें कितनी ज्यादा गंदगी, ये देखो ये है ना गंदगी। इसी की वजह से आपके व्हाइट कपड़े ना जो होते हैं वो काले पड़ जाते हैं, धब्बे लग जाते हैं। तो हमेशा अपने वॉशिंग मशीन के फिल्टर को, दो फिल्टर होता है, किसी में ये राउंड वाला होता है, किसी में जाली वाला होता है। हमेशा अपने फिल्टर को क्लीन करके रखो और एकदम सिंपल पुश करके निकालना है और लगाना है। अगर आप इसे क्लीन नहीं करोगे तो आपके महंगे से महंगे हजारों रुपए के कपड़े हो जाएंगे बर्बाद और खराब दोस्तों।